नमस्कार दोस्तों, यह है मेरा खूबसूरत अपराजिता का पौधा जिसे बटरफ्लाई पी वाइन के नाम से भी जाना जाता है। मेरे पास अपराजिता की 3 अलग-अलग किस्में हैं और इस समय इन पर खूब सारे फूल आ रहे हैं। इसके नीले, सफेद और बैंगनी रंग के फूल किसी भी बगीचे की सुंदरता को कई गुना बढ़ा देते हैं। अपराजिता एक तेजी से बढ़ने वाली बेल है जो कम देखभाल में भी अच्छी ग्रोथ करती है। इसे धूप वाली जगह पसंद होती है और नियमित पानी तथा समय-समय पर जैविक खाद देने से ये लगातार फूल देती रहती है। इसके फूल केवल सुंदर ही नहीं होते, बल्कि पूजा पाठ और आयुर्वेद में भी इनका विशेष महत्व माना जाता है। कई लोग इसके फूलों से हर्बल चाय भी बनाते हैं, जो अपने प्राकृतिक नीले रंग के लिए काफी प्रसिद्ध है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसे बीज और कटिंग दोनों से आसानी से लगाया जा सकता है। यदि आप अपने घर, छत या बगीचे को